ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરવી અને બીજી વાત તમને ધોરણ તમામ કે સરસ મજાનું સામાજિક વિજ્ઞાન વિડીયો સ્વાધ્યાય પોથી એકમ કસોટી બરાબર આ બધું જ વિડીયો મળી જશે ક્યાંથી મળશે હું તમને આગળ જણાવીશ તો ચલો જોઈએ प्रश्न एक प्रश्नों के उत्तर दीजिए पहलू मन का विश्वास कमजोर होना ऐसा कवि क्यों कहते हैं तो जवाब लोग भगवान की शक्ति पर विश्वास करते हैं वे मानते हैं कि भगवान दयालु है सबका रक्षक है भगवान के लिए कुछ भी असंभव नहीं है आज दुनिया में अत्याचार बढ़ते जा रहे हैं साधारण आदमी उन्हें रोकने में असमर्थ है इन अत्याचारों का अंत होना होता दिखाई नहीं देता कवि भगवान से प्रार्थना करता है कि ऐसे समय में वे अपनी शक्ति का परिचय दे ताकि उनके प्रति लोगों का विश्वास कम न हो दूसरा प्रश्न धरती पर हर तरफ क्या है क्यों है तो धरती पर हर तरफ जुल्म और बेबसी है हर आदमी डरा डरा सा है कोई ऐसी शक्ति दिखाई नहीं देती जो अत्याचारियों का सामना करे और उन्हें लोगों को सताने से रोके तो विद्यार्थी मित्रों आपने जो बात करी थी बराबर तुम्हारे तमाम विषय ना वीडियो जोवा होय प्रश्न जोवा होय तो क्या थी मल से तो वेद डिजिटल एजुकेशन नाम ने एप्लीकेशन जो गूगल प्ले स्टोर अथवा जहाँ थी तमे गेम डाउनलोड करो छो त्यां थी એપ્લિકેશન ડાઉનલોડ કરો માતા પિતાથી પેપરો મળશે ત્રણથી બારમાં ત્રણ બારના આ રીતના વિડીયો ખુલશે બરાબર એટલે તમારા ક્લાસના મિત્રો દોસ્તો વગેરેને તમે જાણકારી આપી શકો છો કારણ કે બધાને ફાયદો થશે બરાબર અને તમારા ધોરણમાં તમારે જવાનું એટલે विषय खुले विषय में पाठ पाठ में तमने आ वीडियो बधाज मळी जशे अथवा शाला मित्र नाम एप्लिकेशन में जाओ तोरण में जाओ पाठ्यपुस्तक में जाओ विषय में जाओ एटले वेद डिजिटल ना वीडियो में जशो ले वीडियो मिली जशे त्रीजु हम जगत में क्या अर्पण करना चाहते हैं क्यों तो हम जगत में सुख शांति और मैत्री भाव अर्पण करना चाहते हैं आज जगत में बुराइयां बढ़ रही है जीवन में सुख शांति का सुख शांति का अभाव है लोग एक दूसरे के शत्रु बन रहे हैं। वे एक दूसरे से बदला लेने के लिए तत्पर है इसलिए इस अशांत और दुखी जगत को हम सुख शांति प्रेम और मैत्री अर्पण करना चाहते हैं। आगे बदिए विद्यार्थी मित्रों हम सभी को क्या बांटना चाहते हैं क्यों तो हम सभी को खुशियां के फूल खुशियों के फूल बांटना चाहते हैं अपने आसपास के लोगों को सुखी बनाना हमारा कर्तव्य है उनको आनंदित देखकर हमें भी आनंद होगा उनके जीवन में कांटे हो तो कांटों की चुभन हम भी महसूस करेंगे इस दर्द से बचने के लिए हम उन सबको खुशियों के फूल बांटेंगे जीवन ही बन जाए मधुबन का भावार्थ क्या है तो हिमा मधुबन का अर्थ है वह बगीचा जिसमें सुंदर और खुशबूदार फूल खिले हो हमें सबको खुशियों के फूल बांटने चाहिए ये फूल पाकर लोगों के चेहरे उदासी नहीं रहेंगे उनका मन प्रसन्नता से भर जाएगा वे आनंद और उल्लास अनुभव करेंगे इस प्रकार उनका जीवन सुखी बन जाएगा प्रश्न दो नीचे दिए गए खाली स्थानों में उचित शब्द भरते हुए वाक्यों को पूरा कीजिए बराबर हमें तुम्हारे साचो जवाब लिखवाना है राधा पढ़ने में तेज है लेकिन खेल में नहीं तुम तो लेकिन अवसे बरो यहां है मित्रों आगे आवी जेसे हाँ रोहित बहुत तेज भागा क्योंकि वह गाड़ी पकड़ना चाहता था सुरेश को बुखार था फिर भी वह स्कूल गया मैं समझता हूं कि वह क्या कहना चाहता है आप चाय पसंद करेंगे या कॉफी मैंने सुबह ही पढ़ाई कर ली ताकि शाम को खेल सकूं। अध्यापक रुक गए और लड़के के बोलने की प्रतीक्षा करने लगे प्रश्न तीन निम्नलिखित विषय के बारे में अपने विचार व्यक्त करते हुए चर्चा कीजिए बारिश होनी चाहिए या नहीं तो बारिश होने से धरती हरी भरी बनती है और खेत में अच्छी फसल होती है बारिश होने से कीचड़ होता है गंदगी फैलती है बीमारियां बढ़ती है तो चलो एनो जवाब लीए प्रश्नों विषय तो शु कहे विद्यार्थी मित्रों उदित अब तो इस गर्मी से जितना जल्दी छुटकारा मिले उतना अच्छा है इंद्र देवता जल्दी बादलों को भेजिए और हमें आनंद दीजिए संकेत क्या यार तुम भी बादलों को बुला रहे हो बरसात हुई नहीं कि सब जगह कीचड़ ही कीचड़ उदित अरे बारिश तो भगवान का वरदान है उससे धरती हरी भरी बनती है और खेत में अच्छी फसल होती है उसी से हमें पीने का पानी मिलता है संकेत पानी तो हमें कुए नदी आदि से मिलता है उदित छठी कक्षा में आकर भी तुम शिशु जैसे बातें करते हो अरे वर्षा का पानी ही नदी और कुएं में जाता है अकाल में नदियां सूख जाती है और कुओं में पानी नहीं रहता संकेत लेकिन बारिश होने से कीचड़ होता है गंदगी फैलती है और बीमारियां बढ़ती है उदित लेकिन पानी के बिना तो हमारा जीना मुश्किल हो जाता है पीने नहाने खाना बनाने और सफाई तथा खेतों की सिंचाई के लिए हमें पानी की जरूरत पड़ती है संकेत अरे हाँ जल को जीवन कहा जाता है उदित अब बताओ कि बारिश होनी चाहिए या नहीं संकेत होनी चाहिए जरूर होनी चाहिए क्योंकि बिन पानी सब सुन प्रश्न चार उदाहरण के अनुसार विशेषणों का उपयोग करके वाक्य बनाइए उदाहरण कुछ कुछ कपड़े गंदे हैं। सुंदर सुंदर चित्र सबको अच्छा लगता है चार गाय के चार पैर होते हैं उसका उसका भाई विदेश गया है थोड़ा मुझे थोड़ा पानी चाहिए लाल दीदी को लाल गुलाब पसंद है तीसरा तीसरा कमरा खाली था पंद्रह एक पक्ष में पंद्रह दिन होते हैं। प्रश्न पांच अक्षर से शब्द बनाकर वाक्य में प्रयोग कीजिए उदाहरण क प्लस क धक्का उसने मुझे धक्का मारा ऐसे च प्लस च च कच्चा यह आम कच्चा है त प्लस त कुत्ता कुत्ता वफादार जानवर है न प्लस ना नन अन्न अन्न खेत में पैदा होता है द प्लस ध द्व बुद्ध यह भगवान बुद्ध की मूर्ति है दा प्लस वा द्वा द्वा विद्वान या विद्वान पुरुष है श प्लस व स्व विश्व विश्व में शांति होनी चाहिए ह प्लस या या आज असह्य गर्मी है द प्लस पद्मा, उसके पद्म उसके चरण पद्म जैसे है તો આ સાથે મિત્રો સરસ મજાનો અભ્યાસનું સોલ્યુશન અહીંયા પૂર્ણ કર્યું તમારા મિત્રો દોસ્તોને શેર કરજો અને હા વોટ્સએપ ટેલિગ્રામ ફેસબુક ઇન્સ્ટાગ્રામમાં પણ જોઈન થઈ જજો તો અહીંયા સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત